पुष्पा, सिंडिकेट मेंबर, तिरुपति से आया, धंधे की बात करनी है मुरुगन भाई से। मुरुगन सर तुम्हें इस वक्त नहीं मिल सकते, चल फुटो यहाँ से। आजा, ऐसा क्या? पहले ऊपर जाके सैंपल दिखा। 1 नंबर माल है। ये 2 टन है, ऐसी 5 ट्रक है, मतलब 10 टन माल लेके आया हूँ। क्या बात बोला रे? कोंडा रेड्डी का पार्टनर है मैं। कोंडा रेड्डी ने खुद मेरे को तुम्हारे पास भेजा है। तू कोंडा रेड्डी का आदमी है क्या? ये सब पहले बोलने का ना। मेरा फोन से उसको फोन लगा। ला मेरा फोन दे। लीजिए भाई।